दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसे जीव के बारे में सुना है जो कभी बड़ा ही नहीं होता? इसका नाम है एक्सोलोटल। यह एक ऐसा जीव है जो अपनी पूरी जिंदगी बच्चे जैसा ही दिखता है। सबसे हैरान करने वाली बात, अगर इसका हाथ, पैर या दिल का हिस्सा भी कट जाए तो यह उसे दोबारा बना लेता है। वैज्ञानिक आज भी इसकी इस शक्ति को समझने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ तक कि यह अपने दिमाग को भी दोबारा बना सकता है। सोचिए, अगर इंसानों में भी ऐसी ताकत होती तो कितनी जिंदगी आसान हो जाती। ऐसी रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आप इसे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें।